एक जंगल में एक स्टाइलिश बंदर रहता था। एक दिन उसे पेड़ के नीचे एक सेल्फी स्टिक मिली। बंदर ने स्टिक खींची। अरे, यह तो लंबी हो गई। उसने सेल्फी लेने की कोशिश की, लेकिन कैमरा उल्टा खुल गया। बंदर की नाक बड़ी दिखी, कान और भी बड़े। गुस्से में बंदर उछला। सेल्फी स्टिक घूमती हुई सीधे कीचड़ में जा गिरी। बंदर फोटो देखकर बोला, अरे, मैं तो भूत लग रहा हूं।